इस वीडियो में हम डिस्कवर 150F का कैसे ब्रेक टाइट करते हैं एंड ब्रेक लाइनर को कैसे क्लीन करते हैं देखने वाले हैं। चेन टाइट करने के लिए चेन को आप लूज़ करने के लिए और ब्रेक लाइनर को क्लीन करने के लिए आपको इस टाइप पाना चाहिए होगा। आपके पास 10 mm का एक रिंग पाना चाहिए, एक 40 नंबर का, एक 70 नंबर का, एक 22 नंबर का, एक 27 नंबर का चाहिए। एक फ्लायर चाहिए, एक ब्रश चाहिए, एक सैंड पेपर चाहिए। क्लीन करने के लिए पानी चाहिए आपको। पहला आपको ए नट लूज़ करना होगा, एक्सल नट एंड ए नट एंड ब्रेक का नट। एंड आपको ये लाइन को मैच करना होगा दोनों साइड। इस साइड चेन करने टाइट करने के लिए आपको ये लाइन देख रहे हैं, ये लाइन देख रहे हैं ना, इसके पास चेन रहना चाहिए। इसके मिडिल में इस तरह चेन रहना चाहिए। इसका ऊपर भी नहीं, इसका ऊपर भी नहीं, इसका नीचे भी नहीं, इसका सीध में रहना चाहिए, स्ट्रेट लाइन पे। ये है ये चेन को टाइट करने के लिए। ये दूसरा ये व्हील को बैलेंस करने के लिए, ये ब्रेक को टाइट करने के लिए है। इसको 10 mm का पाना चाहिए, इसको 22 mm का। इसको हाथ से आप टाइट लूज़ कर सकते हो। इसको 40 नंबर का चाहिए, इसको 27 नंबर पाना चाहिए, रिंग पाना। इसको भी 10 नंबर, इसको 70 नंबर रिंग पाना चाहिए। फर्स्ट आपको ये लॉक को ओपन करना चाहिए। ट्वेंटी नंबर 22 नंबर रिंग पाना यूज़ कर रहे हो, इसको लूज़ करना चाहिए आपको। ब्रेक लाइनर को क्लीन करने के लिए आपको पूरा खोलना होगा, फुल खोलना होगा। आपको देखना है ये साइड ऊपर है, ये साइड नीचे है। इस तरह आपको ऊपर साइड रखना है। आपको ये नट लूज करना होगा। बाद आपको उस तरह लेफ्ट साइड में ये नट लूज़ करना होगा। मैं लूज़ करूँगा।
लूज़ करने के लिए उस तरह इसको खींचना होगा, उस तरह। टाइट करने के लिए इस तरह आपको टाइट करना होगा, अब इस तरह। ना आप 17 नंबर को इस तरह खींचना होगा, इस तरह। लूज़ हो चुका है, मैं खोल चुका हूँ। इस तरह खींचना होगा आपको। इस नट को आप पहला लूज़ करना होगा आपको, पहला इसको पहला लूज़ करना चाहिए। दूसरा बाद इसको लूज़ करना है चाहिए। ये गिर चुका है, इधर रहता है इस तरह। नाउ आपको ये नट को लूज़ करना है। इसको मैं खोल चुका हूँ। इसको आपको क्लीन करना होगा एक सैंड पेपर से। करने से ये ब्रेक चिरचिर साउंड नहीं करते हैं। उस तरह इसको भी क्लीन करना चाहिए। इसको नए सैंड पेपर से क्लीन नहीं करना चाहिए। ये व्हील है, इसको नए सैंड पेपर से क्लीन आप नहीं करें। आपको व्हील को रोकने के लिए हाफ एक्सल डालना चाहिए। मेक श्योर करना होगा आपको ये थ्रेड सेफ है। ये थ्रेड को इधर नहीं डालना चाहिए, ये थ्रेड घिस जाएगा। मैं पहला इसको क्लीन करूँगा, क्लीन कर आपको दिखाऊँगा। इसको क्लीन कर चुका हूँ। इस लाइनर को मैं इसको रब करना चाहता हूँ, इसलिए इसको सॉफ्ट है, इसको रफ करना होगा हमको, नहीं तो ये सुबह चिरचिर साउंड करते हैं। मैं दिखाना चाहता हूँ, इसको देखिए, इसको देखिए। इसको क्लीन कर चुका हूँ, इसको नहीं। इस तरह ये होना चाहिए। इसको भी मैं क्लीन कर चुका हूँ। आपको अब इसको क्लीन करना होगा पानी मारकर, पानी डालकर। इसको क्लीन करना होगा आपको। इस तरह आपको एक ब्रश लेना होगा, लेकर इसको क्लीन करता हूँ। मैं इसको क्लीन कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं। अब इसको इधर डालना होगा। डालने के लिए आपको पहला इस एक्सल को इधर लाना होगा।
इसको खींचना पड़ेगा आपको। इस तरह होल्ड करना चाहिए आपको। होल्ड कर आप एक्सेल को अंदर डाल सकते हैं। होल्ड नहीं करने से थ्रेड डैमेज हो सकते हैं, इसलिए आपको टायर को, व्हील को होल्ड करना होगा। इसको इस तरह आपको डालना होगा। इसको इस तरह डालना होगा। अब इसको इधर डालना होगा इस तरह। डालने के बाद इसको अलाइन करना होगा। अंदर एक्सेल है, एक्सेल के साथ आपको इसको अलाइन करना होगा। स्प्रिंग को पहला वाइसर डालना होगा, बाद में स्प्रिंग को इस तरह का आपको डालना पड़ेगा। इसको आपको संभालना होगा, नहीं तो ये इस तरह जाएगा। इसको पहला इस तरह डालना होगा आपको। तो डाल चुके हैं हम। बाद में इस नट को आपको इधर आपका हिसाब से टाइट करना होगा। आपको इस तरह नहीं डालना चाहिए, इस तरह डालना चाहिए। आपको टाइट करने के लिए भी इस नट को इस तरह एक राउंड लूज, इस तरह भी एक राउंड टाइट करना होगा। लूज़ करने के लिए भी एक राउंड आपको लूज़ करना होगा। इस तरह मिडिल में नहीं रखना चाहिए। इसको रखने से ये गिर सकता है। आपको इस तरह और इस तरह एक रखना चाहिए। टाइट करने के लिए भी एक राउंड टर्न करना होगा। लूज़ करने के लिए भी एक राउंड टर्न करना होगा। अब मैं डाल रहा हूँ इस नट को। बाद इसको डालना होगा। इस वाइसर को आपको पहला डालना चाहिए। इस 40 नंबर का का नट को डालना होगा। अब दिखाता हूँ आपको चेन को कैसे टाइट करते हैं। इस चेन को टाइट करने के लिए आपको पहला इसको टाइट करना होगा। एंड आपको देखना होगा ये सेम रहना चाहिए दोनों तरफ। इसको 10 mm स्पैनर चाहिए। इसको इस तरह आपको टाइट करना होगा। टाइट करने से ये ऊपर उठेगा। आपको पहला देखना होगा किस तरफ ये चेन ऊपर जाएगा, किस तरफ ये चेन नीचे जाएगा। ऊपर इस तरह ये चेन ऊपर जा रहे हैं। इसको अब मैं टाइट करता हूँ। ये कंपनी रेकमेंडेड
स्टैंडर्ड पे आपको चेन को सेट करना होगा। मैं टाइट करता हूँ, देखिए। आपको चेन लूज़ करने के लिए इसको लूज़ करना होगा, इसको नीचे करना होगा एक ही टाइम। हंसते रोते हमने जीवन की सबकी। मेरे को इस इतना टाइट चाहिए। मैं छोड़ता हूँ, इसको टाइट करता हूँ। टाइट कर चुका हूँ इसको। अब आपको उस तरह भी सेम रखना चाहिए। चलिए टाइट कर सकते हैं उस तरह। ये लाइन को इसको नीचे आपको इसको नीचे भी नहीं करना चाहिए। कहीं मैकेनिक करते हैं, इसको नीचे कर देते हैं, नहीं तो इसको ऊपर इस तरह ऊपर करते हैं। इसको ऊपर करने से आप बारिश का पानी इधर रोक देते हैं, नहीं गिरते। इसको नीचे करने से इस तरह बारिश का पानी अंदर जाते हैं। इसको इस तरह करना चाहिए आपको, इस तरह को लेवल पे कर चुका हूँ। ये ज़्यादा टाइट ये ज़्यादा टाइट हो चुका है। इसको लूज़ करना पड़ेगा हमको।